व्यूअर्स आज हम बना रहे हैं मज़ेदार सा लाहौरी चरगा आज मैं आपके साथ लाहौरी चरगे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ ये बनकर बहुत ही मज़ेदार तैयार होता है आज मैं आपको सारा तरीका बताऊँगी कि लाहौरी चरगा बनकर कैसे तैयार होता है लाहौरी चरगा बनाने के लिए मैंने एक मुर्गी ले ली है जिसका वेट डेढ़ किलो से ज़्यादा है इसको मैंने अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है कट नहीं लगवाए हैं कट मैं आपके सामने लगाऊँगी किस तरह कट लगाने हैं आपने चिकन की चेस्ट के ऊपर तिरछे कट लगाने हैं इस तरीके से और कट ज़रा डीप लगाइएगा ये देखें कितना डीप है ताकि मसाला अच्छे तरीके से अंदर तक रच जाए और कट आपने बहुत ज़्यादा नज़दीक लगाने हैं दूर कर कर नहीं लगाने हैं इस तरीके से लगाते जाइएगा ये देखें कितने डीप हैं दूसरी तरफ भी इसी तरीके से लगा लिएगा इसकी बैक पर भी मैंने थोड़े से कट लगा लिए हैं इसकी लेग्स पर भी कट लगा दिए हैं गहरे कर कर ये सारे कट लग चुके हैं अब हमने जो इसमें मसाले डालने हैं वो ये हैं पेपरिका पाउडर लिया है मैंने वन फोर टी स्पून दही लिए हैं मैंने आधा कप दही में इसकी मैरिनेशन करेंगे तो बहुत अच्छी होगी और जायका बहुत अच्छा आएगा जीरे का और गोल धनिए का मैंने एक एक चम्मच लेकर इसे ग्राइंड कर लिया है अच्छे तरीके से बारीक नमक लिया है मैंने वन थर्टी स्पून वन फोर टी स्पून लिया है मैंने काली मिर्च पिसी हुई दो चम्मच भरकर मैंने ले लिए हैं कुटी हुई लाल मिर्च दो चम्मच भरकर ही मैंने सुरख लाल मिर्च का लिया है हल्दी ली है मैंने आधा चम्मच एक चम्मच भरकर मैंने गरम मसाले का लिया है एक चम्मच भरकर मैंने पिसा हुआ लहसन लिया है वन फोर्थ कप लिया है मैंने सुफे सिव का तीन नीमुओं का रस निकाल लिया है और थोड़ा सा फूड कलर लेंगे और थोड़ा सा ही ऑयल लेंगे सबसे पहले दही में हम सारे मसाले मिक्स कर लेंगे धनिया और जीरा डाल दिया है मैंने इसमें कुटी हुई लाल मिर्च हल्दी पाउडर पेपरिका पाउडर नमक काली मिर्चेंर्ख लाल मिर्च पिसा हुआ गरम मसाला लीम का रस सिरका और लहसुन का पेस्ट इन चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ये सारी मिक्स हो गई हैं अब मैंने इसमें चुटकी बराबर जर्दे का कलर डाल दिया है इससे चरगे का कलर बहुत ही ज़बरदस्त आएगा जैसे बाजार में होता है अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी ढाई चम्मच तेल के तेल से इसकी मैरिनेशन बहुत अच्छी हो जाएगी और मसाला अंदर तक रच जाएगा इसे भी हम मिक्स कर लेंगे ये सारा मिक्स किया हुआ मसाला मैंने चिकन के ऊपर डाल दिया है सारा मसाला चिकन पर लगा देंगे और हाथों की मदद से मसल कर इसके कट्स में भी लगा देंगे इस तरह से कट खोल खोल कर लगा दिएगा अच्छे तरीके से चारों तरफ इसके मसाला लगा दिएगा हमने इसको छः घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रखना है इससे पहले आपने फ्राई नहीं करना है वरना इसके अंदर मसाला नहीं रचेगा अब मैं इसकी दोनों लेग्स बांध दूंगी घर में जो आपका नॉर्मली धागा होता है उससे बांध दिएगा मैं ये इसलिए कर रही हूँ जब हम इसे स्टीम करेंगे तो इसका गोश्त दरियान में से ना खुले और ये डी शेप ना हो इसी शेप में रहे ये मैंने बांध दिया है इसको अब मैं इसे बाउल में डाल दूँगी और हम इसे शीट से कवर कर देंगे आपने इसको छः घंटे तक फ्रिज में रखना है ताकि मसाला इसमें ठंडक से अच्छे तरीके से अंदर रच जाए ये मैंने कवर कर दिया हम इसे रख देते हैं छः घंटे के बाद हम इसे स्टीम करेंगे ये देखें जी छः घंटे के बाद चिकन की सिचुएशन आपके सामने है हम कवर उतार देंगे और एक बार दोबारा से इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से जो मसाला नीचे बैठ गया है वो अच्छे तरीके से इस पर दोबारा चढ़ा देंगे ये देखें इस तरह से दोबारा मसाला लगा दिएगा कट्स में भी डाल दिएगा दोबारा से ये देखें सारा मसाला लगा दिया है मैंने इसके ऊपर दोबारा अब मैंने एक पतीली ले ली है उसके नीचे चूल्हा ऑन कर लिया है दो गिलास पानी के मैंने इसमें डाल दिए हैं दो लींबू काट के डाल दिए हैं स्लाइसिस में इसके अंदर इसके अंदर हम एक उबाल ले आएंगे ये देखें जी पानी में उबाल आ गया है अब मैं ये इसके अंदर स्टैंड रख दूंगी पानी आपका स्टैंड से दो इंच नीचे होना चाहिए ऊपर ना हो ये चिकन मैंने इसके ऊपर रख दिया है पहले दस मिनट तक आपने इसके नीचे आंच तेज़ रखनी है फिर तीस मिनट आपने बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर इसे गलाना है इसे मैंने कवर कर दिया है ये देखिए जी चालीस मिनट के बाद हमारा लाहौरी चरखा आपके सामने है इसे हम निकाल लेंगे अब जितनी देर में ये थोड़ा ठंडा होता है इतनी देर में हम तेल गर्म करने रख देंगे ये मैंने कढ़ाई में तेल गर्म होने रख दिया था ये तकरीबन गर्म हो चुका है तेल आपने अच्छे तरीके से गर्म करना है ठंडे तेल में आपने चरगा नहीं डालना है यह मैंने सारा उठाकर इसमें डाल दिया है आपने एक साइड को तीन मिनट तक फ्राई करना है इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है यह मैंने इसकी तीन मिनट के बाद साइड चेंज कर दी है तकरीबन तीन मिनट हो गए हैं इसे पकते हुए हम इसे चेक कर लेते हैं ये हमारा चरगा बिल्कुल रेडी है इसे हम निकाल लेते हैं और डिश आउट करते हैं हमारा चरगा बिल्कुल रेडी है हम चेक कर लेते हैं कि ये गला है या नहीं ये देखें ये बिल्कुल गल गया है जहाँ से भी आप चेक कर लें ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त इसका टेस्ट आया है इसका कलर देखें कितना ज़बरदस्त आया है जैसे बाजार में होता है इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका लाहौरी चरगा बनकर कैसे तैयार हुआ रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा